हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका ज्ञान प्लस चैनल में। मैं ऐश्वर्या आज फिर आप लोगों के लिए करंट के क्वेश्चन लेके आई हूँ। तो शुरू करते हैं। स्वच्छता ही सेवा अभियान आयोजित किया गया 16 सितंबर से 2 अक्टूबर 2017 तक। शौचालय होने के बावजूद उसका उपयोग न करने वाले लोगों के व्यवहार में परिवर्तन लाने के उद्देश्य से प्रारंभ अभियान है। दरवाज़ा बंद अभियान 30 मई 2017 को प्रारंभ हुआ। दरवाज़ा बंद अभियान से जोड़े गए बॉलीवुड अभिनेता एवं अभिनेत्री हैं अमिताभ बच्चन और अनुष्का शर्मा। भारत का खुले में शौच से मुक्त होने वाला पहला राज्य है सिक्किम। 60 वर्ष और उससे अधिक की आयु के वरिष्ठ नागरिकों के लिए प्रारंभ पेंशन है। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना 21 जुलाई 2017 को प्रारंभ हुआ। रामनाथ कोविंद भारत के राष्ट्रपति हैं, 14वें राष्ट्रपति हैं। उत्तर प्रदेश मूल के पहले राष्ट्रपति हैं रामनाथ कोविंद। वेंकैया नायडू भारत के व्यक्ति अनुसार उपराष्ट्रपति हैं, 13वें तथा कार्यकाल के अनुसार 15वें। स्मार्ट सिटी सूची चरण तीसरे के तहत शामिल शहरों की संख्या है 30। स्मार्ट सिटी सूची तीसरे चरण में शीर्ष एवं अंतिम स्थान पाने वाले शहर क्रमशः हैं तमिलनाडु, जो केरल में, एवं गंगटोक, जो सिक्किम में है। जुलाई 2017 में जलवायु परिवर्तन पर राष्ट्रीय संचालन समिति द्वारा जिन राज्यों की जलवायु परिवर्तन अनुकूल परियोजनाओं की विस्तृत परियोजना रिपोर्ट को मंजूरी दी गई, वे राज्य हैं राजस्थान, गुजरात एवं सिक्किम। कौशल भारत मिशन परिचालन परियोजना के तहत विश्व बैंक द्वारा स्वीकृत राशि है $250 मिलियन। कौशल भारत मिशन परिचालन परियोजना के तहत वयस्क कर्मियों को कौशल प्रशिक्षण का अवसर प्रदान करने पर जोर दिया जाएगा। 15 से 59 आयु वर्ग के लोग। जून 2017 में छत्तीसगढ़ राज्य के सुकमा जिले में सुरक्षा बलों द्वारा प्रारंभ अब तक का सबसे बड़ा नक्सल विरोधी अभियान है प्रहर। भारत में विश्व में बौद्धिक संपदा संगठन द्वारा प्रौद्योगिकी एवं नवाचार सहायता केंद्र स्थापित किया जाएगा, पंजाब में किया जाएगा। संकल्प पर्व के रूप में मनाया गया 15 अगस्त 2017 को मनाया गया। भारत छोड़ो आंदोलन की 75वीं वर्षगांठ के अवसर पर प्रधानमंत्री द्वारा दिए गया नारा है, करेंगे और करके रहेंगे। प्रधानमंत्री ने भारत छोड़ो आंदोलन की तर्ज पर न्यू इंडिया मूवमेंट चलाए जाने का आह्वान किया है, वर्ष 2017 से वर्ष 2022 तक। पाइका विद्रोह की 200वीं वर्षगांठ मनाई गई वर्ष 2017 में। वर्ष 2017 में आज़ाद सिंह फौज की वर्षगांठ मनाई गई, 75वीं वर्षगांठ मनाई गई। स्वच्छ भारत की स्थिति को प्राप्त किया जाना है वर्ष 2019 तक। सौर शहरों का विकास योजना के अंतर्गत चुने गए शहरों की संख्या है 60। सौर शहरों का विकास योजना के अंतर्गत चुने गए शहरों की संख्या है 60। हाल ही में स्कूलों में कक्षा नर्सरी से 8वीं तक हैप्पीनेस पाठ्यक्रम शुरू करने वाला राज्य है दिल्ली। 10-11 मार्च 2018 के मध्य राष्ट्रीय जनप्रतिनिधि सम्मेलन 2018 का आयोजन किया गया, नई दिल्ली में किया गया। त्रिपुरा के नए मुख्यमंत्री हैं विप्लव कुमार देव। मेघालय ने नए मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा। नागालैंड के नए मुख्यमंत्री हैं नेफ्यू रियो। 25 फरवरी 2018 को घोषित पूर्वोत्तर के लिए नीति फोरम की सह अध्यक्षता करेंगे नीति आयोग के अध्यक्ष और पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास राज्य मंत्री। 26
28 फरवरी 2018 के मध्य टेरेस्ट्रियल और सैटेलाइट ब्रॉडकास्टिंग पर 24वां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन एवं प्रदर्शनी BAS एक्सपो 2018 आयोजित किया गया, नई दिल्ली में किया गया। 26 फरवरी 2018 को केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी द्वारा बंदरगाहों, जलमार्गों और तटों के लिए राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी केंद्र की आधारशिला रखी गई, IIT जो चेन्नई में। 21-22 फरवरी 2018 के मध्य उत्तर प्रदेश इन्वेस्टमेंट समिति 2018 का आयोजन किया गया, लखनऊ में किया गया।